नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक पर जो अक्सर मरीज कंप्लेंट कर घुटने से कट की आवाज़ आती है, जो कि एक बहुत ही आम समस्या है और युवाओं और बुजुर्गों दोनों में देखी जाती है। घुटनों से कट या चटकने की आवाज़ आना सामान्य है या कभी कभी चिंता का विषय बन सकता है। आइए जानने की कोशिश करते हैं। आवाज़ क्यों आती है? जॉइंट्स में एयर बल्ब्स बनने और उनके फूटने से आवाज़ आती है, जो कि बहुत ही सामान्य घटना है और ये अक्सर मरीज हमारे कंप्लेन करते रहते हैं। घुटनों से कट की आवाज़ आने का मुख्य कारण घुटनों के जोड़ या जॉइंट्स में कार्टिलेज की खराबी या घर्षण हो सकता है। सामान्यतः क्या होता है, इस आवाज़ के पीछे साइनोवियल फ्लूइड लिक्विड होता है जो कि जॉइंट के अंदर होता है। इसमें गैस के बुलबुले बनते रहते हैं। इनका फटना भी हो सकता है जिससे आवाज़ आती है, जो सामान्य और हानि रहित है। इससे कोई नुकसान नहीं होता है। कभी कभी कार्टिलेज के घिस जाने या कमजोरी से भी आवाज़ आती है, खासकर उम्र बढ़ने, चोट लगने या पोषक तत्वों की कमी से भी ये आवाज़ आ सकती है। उम्र बढ़ने, चोट, पोषक तत्वों की कमी जैसे कि कैल्शियम की कमी, विटामिन डी की कमी, अधिक वजन या जोड़ों की खराबी की वजह से भी कार्टिलेज घिस सकता है, जिससे हड्डियां आपस में रगड़ खाती हैं और कट की आवाज आती है। कैल्शियम, विटामिन डी की कमी, ज़्यादा वजन, गलत लाइफस्टाइल भी होती है, जैसे सही तरीके से नहीं बैठना, जंक फूड भी खाना, एक्सरसाइज की कमी भी इसके कारण हो सकते हैं। इसमें लिगामेंट्स या टेंडन्स के खिंचाव, इसमें एक मिनिस्कस होता है जो घोड़े की नाल की तरह साइज का होता है, तो इसमें चोट भी इसकी आवाज़ का मुख्य कारण बन सकते हैं। कब इसमें चिंता करें? अगर आवाज़ के साथ दर्द हो, सूजन हो, अकड़न हो या मूवमेंट में बहुत ही दिक्कत है तो इसे नज़रअंदाज न करें और अपने डॉक्टर को अवश्य दिखाएं। इसका घरेलू उपचार क्या कर सकते हैं, ये जानने की कोशिश करते हैं। तो इससे बचाव के लिए सुझाव है कि व्यायाम करें, स्ट्रेचिंग करें, क्वाड्रिसेप्स और हैमस्ट्रिंग मसल्स को मजबूत करने वाले व्यायाम करें और इसको डॉक्टर से सलाह लेकर करें। स्ट्रेचिंग करने से जोड़ों में लचीलापन बढ़ता है। वजन पर भी नियंत्रण करें। ज़्यादा वजन से घुटनों पर दबाव बढ़ता है, इसलिए वजन संतुलित रखें ताकि कार्टिलेज घिसने से बचा जा सके। खान पान में क्या करें? कैल्शियम और विटामिन डी, ओमेगा 3 फैटी एसिड भी काफ़ी लाभकारी है और कोलाजेन युक्त आहार जैसे दूध, हरी सब्जियां, मछली, अखरोट, मूंग की दाल, सोयाबीन, रागी, तिल और हड्डियों के लिए ये आवश्यक सप्लीमेंट्स हैं ये, और इनको भी आप ले सकते हैं। घरेलू उपाय और बचाव में और क्या कर सकते हैं? तो कैल्शियम, विटामिन डी की कमी तो है ही, तो इसमें रागी, तेल, मूंग दाल, सोयाबीन, ओट्स, अखरोट, अदरक और लहसुन भी जरूर शामिल करें। हल्की स्ट्रेचिंग व्यायाम करें और रोजाना 20 मिनट उल्टा चलना भी फायदेमंद होता है। इससे पीछे की जो मसल्स है बहुत स्ट्रांग बनते हैं। और आगे है कि वजन में आप कंट्रोल रखें, जंक फूड को कम करें, धूप में कम से कम 15 मिनट तक रहे ताकि शरीर में नेचुरल विटामिन डी बन सके। घरेलू नुस्खे क्या हैं? अदरक, लहसुन का सेवन सूजन को कम कर सकता है। रोजाना जैसे अभी बताया 20 मिनट उल्टा पैदल चलना, फिर से बता रहा हूँ, चलना बहुत ही आराम देता है। इसके अन्य सुझाव ये दे सकते हैं: गलत तरीके से बैठने से बचें, एक्सरसाइज के बाद उचित आराम करें, जरूरत हो तो फिजियोथेरेपिस्ट की भी सलाह लें। यह घरेलू उपाय और सावधानियां घुटनों की कट आवाज और दर्द को कम करने में मददगार साबित होती हैं। अगर समस्या बनी रहे तो विशेषज्ञ डॉक्टर से इलाज जरूर करवाएं। ये ब्लॉग आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो ब्लॉग को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें कि उनको भी फायदा हो सके। और ब्लॉग में बने रहने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले किसी ब्लॉग में इसी कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक पर।
थैंक यू वेरी मच। नमस्कार।